चाय इतनी ज्यादा क्यों पी जाती है? चाय ज्यादा इसलिए पी जाती है क्योंकि इसके नाम का जो पहला अक्षर है चा, सबसे बड़ा खेल उसका है। अच्छा। चाय हमेशा चुस्की लेकर पी जाती है हाँ हाँ। और चुस्की का पहला अक्षर। च है। इसके अलावा इसे चपरासी से लेकर चेयरमैन तक सब पीते हैं। तो चपरासी और चेयरमैन का पहला अक्षर। च है। आपने देखा होगा कि चाय पर चर्चा होती हाँ हाँ। है ना? और चाय की चर्चा के समय आप चिंतन से लेकर चुगली तक सब कर सकते हैं। एकदम सही बात। तो चर्चा, चिंतन और चुगली, तीनों का पहला अक्षर च है। आपने भारत में देखा होगा कि चाय के नाम पर ना लोग चुनाव तक जीत लेते हैं। तो चुनाव का पहला अक्षर च है। देखिए, चाय चारपाई पर हो या चेयर पर, मजा पूरा आता है। करेक्ट। चारपाई और चेयर का पहला अक्षर च है।